Hello students, welcome to the video lecture on the topic motion in a straight line of class 11th physics. In this topic we are going to discuss the distance and displacement, speed and velocity and acceleration. In that same unit we discuss some numericals related with the average velocity, instantaneous velocity and acceleration. Let us start with this unit. What is the motion? Motion, that everything moves. The motion is one of the main topic in physics. In the spirit of the taking the things apart for the study, then putting them back together, we will first consider only motion along the straight line. When any object is moving in a straight line and it covers some distance, time, the velocity, speed, acceleration, all these terms are related with each other. And all these terms come in the motion in a straight line, motion of the train, aeroplane, motion of the solar system, the planets around the sun, here this is horse riding, all this is the terms comes in this unit is the velocity, acceleration, speed, average velocity, average speed and instantaneous velocity and acceleration. Let us start with this topic. What is the motion? Motion, the world, everything in it moves. The when body is said to be in a motion, when it changes its position, suppose that boy who is standing at this place X or at the bus stop, and now he is considered to be rest, but he moves along the path with the passage of the time, then said to be he is changing its a place and he is in a motion. When this the branch of the physics we study, the motion or object is at rest, this known as statics. Static means rest. And this is when kinematics is describe the motion, how this motion is takes place without considering the cause of the motion, this known as a kinematics. And that part, third part of this is a dynamics deals with the cause of the motion. So what is the cause of the motion that deals with the dynamics? While studying the motion, the rest position and motion, these are the two positions, either body is at rest or in motion. So jab body rest mein rehte kab kahenge, when body is said to be rest, when body does not change its position with respect of the its surrounding with the passage of the time. Jaise time pass hota hai ya surrounding se compare karenge, agar wo अपना पोजीशन नहीं चेंज करते, इज नॉट चेंजिंग इट पोजीशन विद द सराउंडिंग, विद रेस्पेक्ट टू द सराउंडिंग विद द पैसेज ऑफ द टाइम, देन इट इज सेड टू बी एट ए रेस्ट. फॉर एग्जांपल, द कार इज पार्क इन द गैरेज अप टू द मॉर्निंग, देन वी कैन से कार इज एट रेस्ट फ्रॉम पार्क टाइम टू द morning, there is no movement of the car, it is in the garage, means it is a rest position. Then motion, when body changes its position with respect to the surrounding with the passage of the time, this known as a inner motion. So means when the body is said to be motion which changes the position with respect of the surrounding, matlab body ka position jo hai surrounding se compare karke hame pata chalta hai ki that body is in a motion or rest with the time.
then when body changes the position with respect of the surrounding, means when bus is like passes the bus stop, it going moving away from the bus stop, then we can say bus is in a motion. In this way, the rest and motion, they are relative terms. How we can say it is a relative? The passenger sitting in a moving train is at rest with respect of the fellow passengers. अभी ये जो पैसेंजर से ट्रेन के अंदर जा रहे हैं, ये चार पैसेंजर यहाँ देख रहे हैं, तो दे आर इन ए रेस्ट, ये कैसे हैं रेस्ट में, विथ रेस्पेक्ट टू द ईच अदर, एक दूसरों के साथ कंपेयर करेंगे. ट्रेन इज अ मोशन बट द पैसेंजर आर देयर द रेस्ट व्हेन वी आर कंपेयरिंग विथ ईच अदर. द पैसेंजर सिटिंग इन ए मूविंग ट्रेन इज एट रेस्ट विथ रेस्पेक्ट टू द फॉलो पैसेंजर, उसका ये जो पैसेंजर है ये इसके कंपेयर में कंपेयर करेंगे तो ये दे आर इन ए रेस्ट. बट they are in motion with the surrounding, but in a motion with surrounding or outside of the train. Bahar se compare karenge, to they are in a motion. This object is at rest with respect to the one object. Object is at rest with respect to the one object and in a motion with respect to the other object. Ek object ke compare karenge to wo rest mein hai, aur lekin dusra object ke sath compare karte to wo मोशन में. इसीलिए रेस्ट एंड मोशन दे आर रिलेटिव टर्म्स. देन पॉइंट ऑब्जेक्ट, ये भी इम्पोर्टेंट टर्म है. अगर एक बस है या ट्रेन है, इट ट्रेवल द सेवरल किलोमीटर्स ऑफ द डिस्टेंस, देन एज कंपेयर टू द डिस्टेंस ट्रेवल बाय द ट्रेन एंड द साइज ऑफ द ट्रेन इज ए वेरी स्मॉल एज कंपेयर टू द distance traveled by the train. Suppose train traveled at the 1000 kilometer and length of the train is a 200 meter. When we compare this distance and distance traveled by the train 1000 kilometer and this is in a 0.2 kilometer, is small, very small as compared to the 1000. So this train is considered to be point object. The definition, if position of the object changes by the distance of a several kilometer, very large as compared to the size, then it is considered as a point object. A train under the journey of the several kilometer considered as a point object. So point object, जैसे ये समझने की बात है कि अगर कोई बॉडी बहुत ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करता है, इट ट्रैवल इन सेवरल किलोमीटर्स, देन साइज ऑफ द body with as compared to the distance traveled by that body or any object is considered as a point object or point size. Then two terms are there, scalars and vectors. What is the scalar? We in the next unit, aage ka jo unit hai motion in plane, usme detail padhenge scalar quantity, uska mathematical operation, वेक्टर्स एंड स्केलर. लेकिन यहाँ डेफिनेशन के लिए हम इसको पढ़ रहे हैं क्योंकि इसके बाद हमें डिफ्रेंशिएट करना है स्पीड एंड वेलोसिटी को. स्केलर क्वांटिटी इज द क्वांटिटी दैट डिस्क्राइब विद ए सिंगल इंक्लूडिंग एनी यूनिट्स गिविंग द मैग्नीट्यूड. जस्ट एक क्वांटिटी है वो खाली मैग्नीट्यूड बताता है, मतलब कीमत या वैल्यू, तो उसको बोलेंगे स्केलर. फॉर एग्जाम्पल लेंथ ऑफ दिस टेबल, एरिया ऑफ द टेबल, वॉल्यूम, स्पीड, मास, डेंसिटी, टेम्परेचर, प्रेशर, एनर्जी, एंट्रोपी, वर्क एंड पावर, ऑल दीज आर क्वांटिटी. दे आर एक्सप्लेन ओनली इन टर्म्स ऑफ द मैग्नीट्यूड, मतलब कीमत उसका. नो नीड ऑफ द एक्सप्लेन द डायरेक्शन. जब ये फिजिकल क्वांटिटीज बताते हैं तो इसे डायरेक्शन की जरूरत नहीं, ऐसे क्वांटिटी को बोलते हैं स्केलर क्वांटिटीज. And physical quantities which require both magnitude as well as direction. जब physical quantity में magnitude भी चाहिए और direction भी चाहिए, ऐसे quantity को बोलते हैं vector quantities. For example, displacement, it needs the direction and magnitude. Direction, velocity, acceleration, momentum, force, electric field, magnetic field, all they require the magnitude, मतलब उसका value, as well as direction, this known as a vector quantities.
सो चलो डिफरेंशिएट करते हैं, डिफरेंस बिटवीन द वेक्टर्स एंड स्केलर्स, जस्ट फंडामेंटल डिस्टिंक्शन बिटवीन द स्केलर्स एंड वेक्टर इज कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द डायरेक्शन वेक्टर्स हैव इट स्केलर डू नॉट, मतलब वेक्टर क्वांटिटी को डायरेक्शन होता है, स्केलर क्वांटिटी को डायरेक्शन नहीं होता। नेगेटिव वैल्यू ऑफ द स्केलर क्वांटिटी, अगर स्केलर क्वांटिटी का नेगेटिव वैल्यू, इसका मतलब क्या था, हाउ मच इट बिलो द जीरो, जीरो से कितना बिलो है, इसका मतलब वो स्केलर क्वांटिटी का नेगेटिव वैल्यू का मतलब होता है। और जब वेक्टर क्वांटिटी नेगेटिव है तो इसका मतलब दैट डायरेक्शन ऑफ दैट पॉइंट इज अपोजिट टू द डायरेक्शन, द नेगेटिव कंपोनेंट ऑफ द वेक्टर मींस द डायरेक्शन ऑफ द वेक्टर पॉइंट टू द नेगेटिव डायरेक्शन, मींस अगर किसी वेक्टर का डायरेक्शन अपोजिट किया तो इट इज टेकन एज ए नेगेटिव वेक्टर, वेक्टर कंपोनेंट वेक्टर मींस द डायरेक्शन ऑफ द वेक्टर पॉइंट इन ए नेगेटिव डायरेक्शन। अगर एक्स एक्सिस पे ये एक्स एक्सिस है पॉजिटिव डायरेक्शन, उसका उल्टा डायरेक्शन नेगेटिव लेंगे। चलो समझते हैं दो टर्म्स, डिस्टेंस एंड डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट। डिस्टेंस मीन्स एक्चुअली पार्ट ट्रेवल्ड बाय द बॉडी, यहाँ से अगर कोई बॉडी मॉल से निकल कर होम तक पहुँचा और ये कितना है 1000 meters है, तो दिस इज एक्चुअली पार्ट ट्रेवल होम टू मॉल टू होम इज 1000 meters, सो दिस नॉन एज ए डिस्टेंस एक्चुअली पार्ट ट्रेवल्ड, एक्चुअल पार्ट ट्रेवल। और अगर कोई यहाँ से मॉल से निकल कर स्कूल तक गया, स्कूल से फिर वापस आया कहाँ होम आ गया, और होम से फिर लाइब्रेरी गया, इतना ऐसा जर्नी किया, तो डिस्टेंस क्या करेंगे, यहाँ से कहाँ गया, ये दे ट्रैवल द डिस्टेंस ए टू बी, मतलब एक्चुअल पाथ ट्रैवल, एक्चुअल पाथ ट्रैवल इज नोन एज ए, एक्चुअल पाथ ट्रैवल इज नोन एज डिस्टेंस। तो कितना गया, ए टू बी गया, उसके बाद कहाँ से गया, फिर घर आ गया, तो फिर यहाँ लिखेंगे बी टू सी, और फिर सी टू लाइब्रेरी से होम टू लाइब्रेरी चला गया, मतलब ये डी पॉइंट गया तो प्लस डी आएगा। तो व्हाट इज द एक्चुअली पार्ट ट्रैवल, ए टू बी कितना गया, ये 1000 + 500, ये टोटल हो गया 1500 meters, प्लस बी सी वापस कितना 500, और प्लस यहाँ से कहाँ गया सी डी, मतलब 1200 meters ये डिस्टेंस गया। तो ये टोटल करो तो ये हो जाएगा 2000 और ये 3200 meters, दिस इज द एक्चुअली पाथ ट्रैवल्ड। तो टोटल लेंथ ऑफ द पाथ या एक्चुअली पाथ ट्रैवल्ड, और डिस्प्लेसमेंट होता है द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन द टू पॉइंट्स, और शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन द इनिशियल एंड फाइनल पॉइंट। जैसे यहाँ देखेंगे ये एक्चुअल पार्ट ट्रैवल ही हो गया डिस्टेंस, यह मैं लिख रहा हूँ डिस्टेंस ट्रैवल्ड इक्वल, और डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो अब अगर डिस्प्लेसमेंट के लिए बात करेंगे तो व्हाट इज द डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन इनिशियल एंड फाइनल पोजिशन। जब शॉर्टेज डिस्टेंस इनिशियल एंड फाइनल पोजिशन दिस नॉन एज ए डिस्प्लेसमेंट। अब यहाँ से ये यहाँ से कहाँ गया था बी, बी से कहाँ आया ओ, और फाइनल ये कहाँ से गया ए टू डी गया, तो मतलब यहाँ से लेकर ये कितना डिस्टेंस गया, दैट इज द डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्प्लेसमेंट शॉर्टेस्ट कहाँ से शुरू किया ए से शुरू किया, फाइनल कहाँ है डी, और ये टोटल डिस्टेंस कितना है, दिस इज द डिस्प्लेसमेंट, यहाँ से सी तक 1000 और सी से डी तक 1200 meters, प्लस दिस इज 1200 meters, दिस इक्वल टू टोटल 2200 meters, दिस इज द डिस्प्लेसमेंट और ये डिस्टेंस। तो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट। सो डिस्प्लेस लेंथ ऑफ द स्ट्रेट लाइन जॉइनिंग द सोर्स
to the destination or other words length of the shortest path or distance of the actual path traveled by the body. फिर एक एग्जांपल यहाँ समझाते हैं. अगर कोई यहाँ से ए पॉइंट से बी गया, बी से सी गया, सो टोटल डिस्टेंस ट्रैवल, डिस्टेंस ट्रैवल, इसी को पाथ लेंथ बोलेंगे. पाथ लेंथ, एक्चुअल पाथ लेंथ है, पाथ लेंथ, डिस्टेंस ट्रैवल कहाँ से गया, ए से बी गया प्लस बी से सी गया, तो ए का ए बी कितना है, 4 मीटर और ये 3 मीटर, टोटल डिस्टेंस 7 मीटर. एंड डिस्प्लेसमेंट की बात आती है यहाँ, डिस्प्लेसमेंट, तो यहाँ से दिस इज द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन द इनिशियल पॉइंट, दिस इज द ए इज द इनिशियल एंड सी इज ए फाइनल पॉइंट. तो इनिशियल और फाइनल पॉइंट का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या हो गया, तो ये जो डिस्टेंस है हाइपोटेनियस इसका, अगर ये 90 डिग्री का है तो ये कितना हो गया, ए टू सी द डिस्प्लेसमेंट इज ए, क्या होगा, ए सी. तो ए सी इक्वल टू कितना गया, 5 मीटर. तो ये हो गया डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट का डिफरेंस. चलो मोशन समझाते हैं. मोशन, इट हैज टू टाइप्स ऑफ द मोशन, यूनिफॉर्म मोशन, यूनिफॉर्म मोशन. तो यूनिफॉर्म मोशन व्हेन बॉडी ट्रैवल इक्वल डिस्टेंस इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, इक्वल डिस्टेंस इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, दिस नॉन एज ए यूनिफॉर्म मोशन. फॉर एग्जाम्पल अर्थ मूव अराउंड द सन एंड इट कंप्लीट द वन रोटेशन अराउंड द सन. तो टू कंप्लीट द वन रोटेशन इन ए 24 hours, इट टेक द टाइम 24 hours. Every day it takes the 24 hours to complete the one rotation. So it is moves in a uniform motion, equal distance in a equal interval of time. Yeah, Earth moving around itself, its axis ke surrounding mein move karta hai, that also uniform motion. Or means equal distance travel in a equal interval of time, this known as a uniform motion. अगर ये ग्राफ देखेंगे तो स्ट्रेट लाइन ग्राफ इंडिकेट द यूनिफॉर्म मोशन. मींस ये अगर ग्राफ प्लॉट किया किसी डिस्टेंस ट्रैवल या पोजीशन वर्सेस टाइम, तो ये जो इंटरवल है ये डेल्टा टी टाइम का, तो कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, डेल्टा ए. और सेकंड इंटरवल डेल्टा टी ही है, तो उसमें भी कितना डिस्टेंस किया, डेल्टा ए. Means when body travel equal distance in equivalent interval of time, this known as uniform motion. And graph of the uniform motion is always straight line, equal distance in a equal interval of time, this known as a uniform motion. Agar dusra non uniform motion, when body travel unequal distance in a equal interval of time, agar ye dekhenge yahan distance, yahan main x liya, yahan time t liya, to ye isko split kar raha hu main 2 मिनट्स में, 4 मिनट, 6 मिनट, 8 मिनट और ये 10 मिनट, टाइम इन ए मिनट. और डिस्टेंस इन ए मीटर में लेंगे, डिस्टेंस ट्रैवल इन ए मीटर, तो यहाँ 10 मीटर, 20 मीटर, 30 मीटर, 40, इस तरीके से लेंगे. और व्हेन ग्राफ ओरिजिन से स्टार्ट किया, एक्स इज इक्वल टू 0, इट इज़ नॉट ए स्ट्रेट लाइन, इस तरीके से अगर ग्राफ आता है विच इंडिकेट द नॉन यूनिफॉर्म. अनइक्वल डिस्टेंस ट्रैवल इन ए इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, डिस्टेंस कैसे ट्रैवल किया, अनइक्वल, दिस नॉन एज ए नॉन यूनिफॉर्म मोशन. जब हमें बात करना है नॉन यूनिफॉर्म मोशन की और मोशन, इसके बारे में थोड़ा सा और बात करते हैं. हाँ, तो यूनिफॉर्म मोशन है तो इक्वल डिस्टेंस इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, ग्राफ कैसा रहेगा, स्ट्रेट लाइन ग्राफ. ग्राफ इज ऑलवेज स्ट्रेट, आइदर इट पासिस फ्रॉम ओरिजिन और एनी पॉइंट में, कैसा रहेगा ग्राफ, डिस्टेंस टाइम ग्राफ स्ट्रेट लाइन रहेगा. नॉन यूनिफॉर्म मोशन है तो इसका ग्राफ कैसा आएगा, नॉट ए स्ट्रेट लाइन, ये इट विल बी पासिस इन द फॉर्म ऑफ सम जिगजैग या
non-uniform motion indicates in this way. यहाँ डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट की बात जो किया तो डिस्टेंस मतलब अगर कोई बॉडी सर्कल में घूमता है इट कंप्लीट द वन रोटेशन, ये से स्टार्ट किया था फिर वो घूम के वापस आया तो पाथ ट्रैवल पाथ कितना पाथ लेंथ आएगा 2πr और पाथ लेंथ आएगा 2πr और इसका डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, यहाँ से शुरू किया था फिर यहाँ क्या गया डिस्प्लेसमेंट इज ए जीरो क्योंकि इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट इज ए जीरो और व्हेन द डिस्टेंस डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट इज सेम दोनों इक्वल कब रहेगा, सोचो अगर कोई बॉडी स्ट्रेट मूव करता है ए से निकला और स्ट्रेट मूव करके बी में पहुंचा के 10 मीटर व्हाट इज द डिस्टेंस 10 मीटर व्हाट इज द डिस्प्लेसमेंट 10 मीटर व्हेन बॉडी मूव्स इन ए स्ट्रेट लाइन डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट आर इक्वल। चलो दूसरा टर्म देखते हैं स्पीड एंड वेलोसिटी, व्हाट इज द स्पीड, स्पीड डिस्टेंस ट्रैवल पर यूनिट टाइम और डिस्प्लेसमेंट पर यूनिट टाइम। स्पीड क्या होता है, स्पीड इज ए डिस्टेंस डिवाइड बाय टाइम और डिस्टेंस ट्रैवल बाय पर यूनिट टाइम दिस और यूनिट ऑफ दिस इज ए मीटर पर सेकंड, इसका यूनिट क्या है मीटर पर सेकंड एंड देट व्हाट इज द वेलोसिटी इज वेक्टर क्वांटिटी डिस्प्लेसमेंट डिवाइड बाय टाइम और इसका भी यूनिट क्या है मीटर पर सेकंड। व्हेन ऑब्जेक्ट इज ट्रैवलिंग अलोंग ए स्ट्रेट लाइन वेलोसिटी इज इक्वल टू स्पीड, जैसे मैंने बताया डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट आर इक्वल, डिस्टेंस इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट व्हेन बॉडी ट्रैवल इन ए स्ट्रेट लाइन, जब बॉडी स्ट्रेट लाइन ट्रैवल करता है तो उसका वेलोसिटी एंड स्पीड आर इक्वल, वेलोसिटी एंड स्पीड क्या होता है इक्वल होता है, ये सिंपल। देन नेक्स्ट टर्म दिस इज व्हाट इज द एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड इज अ डिस्टेंस ट्रैवल डिवाइड बाई टाइम टेकन, तो डिस्टेंस ट्रैवल टोटल डिस्टेंस ट्रैवल डिवाइड बाई टोटल टाइम टेकन और यहाँ जो एवरेज स्पीड है मतलब टोटल ऐसा भी बोल सकते हैं पाथ लेंथ, टोटल पाथ लेंथ डिवाइड बाई टोटल टाइम और कुछ कोई एग्जाम्पल लेके समझाएंगे, ये हो गया एवरेज स्पीड टोटल पाथ लेंथ डिवाइड बाई टोटल टाइम टेकन। उसके बाद दूसरा टर्म आता है यूनिफॉर्म स्पीड, यूनिफॉर्म नॉन यूनिफॉर्म स्पीड, इक्वल डिस्टेंस इक्वल इंटरवल टाइम जाएगा तो यूनिफॉर्म बोलेंगे और नॉन यूनिफॉर्म अनइक्वल डिस्टेंस विद द इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम नॉन यूनिफॉर्म स्पीड। इंस्टेंटेनियस स्पीड, स्पीड ऑफ द ऑब्जेक्ट एट ए पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ द टाइम, जैसे मैंने यहाँ एक ग्राफ ड्रॉ किया किस कैसा डिस्टेंस वर्सेस एक्स वर्सेस टी या पोजिशन वर्सेस टी और इसका मोशन इस तरीके से ही है बॉडी का मोशन है, तो इंस्टेंटेनियस स्पीड मतलब स्पीड एट द पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ द टाइम व्हेन बॉडी इज एट ए एक्स वन पोजिशन एंड व्हेन टाइम इज ए टी वन, सो ये जब टी वन पोजिशन में था तब इसका स्पीड कितना क्या था एट दैट स्मॉल इंस्टेंट ऑफ द टाइम व्हाट इज द इट्स स्पीड, सो स्पीड इज ऑब्जेक्ट इज अ पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ द टाइम और पर्टिकुलर पॉइंट पॉइंट ऑन द पाथ, ये पाथ उसका ये पर्टिकुलर पॉइंट पे जो स्पीड होता है दिस नॉन एज इंस्टेंटेनियस स्पीड और दिस इज द इन ए स्मॉल डिस्टेंस इज ट्रेवल इज ए डेल्टा एक्स इन ए टाइम स्मॉल टाइम डेल्टा टी दिस नॉन एज एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड and instantaneous speed equal to when it average speed it travel the delta x delta t this known as average speed, instantaneous speed matlab in a time limit delta t tends to zero delta x divided by delta t means very small time it travel the distance x in a time delta t then is known as a instantaneous speed yeah instantaneous speed at a particular instant of time this also denoted by dx by dt the change in a position with respect of the time this known as instantaneous speed ye speed ho gaya uske baad velocity velocity equal to hum likhte hai iska velocity equal to displacement because it is a vector quantity divide by time
कितना डिस्प्लेसमेंट किया, एवरेज वेलोसिटी लिखना है डेल्टा एक्स डिवाइड बाय डेल्टा टी, इसके जैसे ही आएगा। और इसमें भी जब इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी लिखना है इक्वल टू वी, दिस इज वेक्टर क्वांटिटी, सो लिमिट डेल्टा टी ए वेरी स्मॉल टाइम डेल्टा एक्स डिवाइड बाय डेल्टा टी, दिस इज डिस्प्लेसमेंट इज वेक्टर क्वांटिटी और दिस इज नोन एज डी एक्स बाई डी टी, इस तरीके से इसको लिखते हैं। और कुछ न्यूमेरिकल में और समझाएंगे, मतलब इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी, वेलोसिटी एट द पर्टिकुलर इंस्टेंट ऑफ द टाइम। चलिए एक एग्जांपल लेते हैं इसका, किस तरीके से ये एवरेज वेलोसिटी और ये सब टर्म मैंने समझाएंगे। ए कार मूविंग, दिस इज द टेक्स्ट बुक क्वेश्चन, ए कार इज मूविंग अलॉन्ग द स्ट्रेट लाइन ओ पी, दिस ओ पी इज, ओ इज इनिशियल पॉइंट एनी it travel in a op distance, it moves from the o to p in a 18 second, so time required equal to 18 second kahan se o se p tak jane mein laga, okay maine yahan mention kiya, and return to the p to q yahan se fir yahan wapas aaya in time t is equal to kitna hai 6 second, jane mein yahan jane mein itna laga aur aane mein कितना लगा 6 सेकंड लगा। व्हाट इज द एवरेज वेलोसिटी एंड एवरेज स्पीड ऑफ द कार नंबर ए गोइंग फ्रॉम ओ टू पी, फ्रॉम ओ टू पी, ये ओ फ्रॉम ओ टू पी मतलब यहां से यहां तक जाने में कितना टाइम लगा, तो एवरेज वेलोसिटी, पहले एवरेज स्पीड निकालते हैं, एवरेज स्पीड इक्वल टू पाथ लेंथ डिवाइड बाई टोटल टाइम या टाइम, पाथ लेंथ कितना है जीरो से यहाँ से 300, दिस इज इन ए, दिस इज इन ए यूनिट इसका मीटर ले लेते हैं चलो, तो 360 मीटर, और टाइम इसका कितना टाइम लगा यहाँ से जाने में 18 सेकेंड, 18 टू जो 36 तो 20 मीटर पर सेकेंड, ये हो गया एवरेज स्पीड। एवरेज वेलोसिटी, एवरेज वेलोसिटी ऑफ द सेम जर्नी ओ टू पी इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट डिवाइड बाय टाइम, डिस्प्लेसमेंट कितना है इनिशियल पॉइंट यहां था फाइनल पॉइंट पी था, तो ये कितना हो गया डिस्प्लेसमेंट 360 मीटर, और टाइम कितना लगा उसके लिए 18 सेकंड, डिवाइड करो तो ये भी 20 मीटर पर सेकंड रहता है, मीन्स इन दिस केस एवरेज स्पीड एंड एवरेज वेलोसिटी इज द सेम, क्यों सेम आया बिकॉज बॉडी ट्रैवल इन ए स्ट्रेट लाइन मोशन, स्ट्रेट लाइन मोशन है तो एवरेज स्पीड और एवरेज वेलोसिटी वैल्यू क्या आएगा सेम आएगा। अब दूसरा बी पार्ट देखते हैं, इसमें बी पार्ट में क्या पूछा है, तो बी पार्ट देखते हैं, इसमें बी पार्ट में लिखा है व्हाट इज द एवरेज वेलोसिटी एंड एवरेज, एवरेज वेलोसिटी एंड एवरेज स्पीड फ्रॉम ओ टू, फ्रॉम ओ टू पी एंड बैक टू क्यू, ओ टू पी एंड बैक टू, बैक टू क्यू। अब यहां से एवरेज स्पीड एवरेज स्पीड इक्वल टू एक्चुअल पाथ ट्रैवल डिवाइड बाई क्या आएगा टाइम, सो एक्चुअल पाथ कहाँ से गया ओ टू पी गया और फिर पी टू क्यू आया, मतलब ओ टू पी प्लस पी टू क्यू, और टाइम कितना लगा पहले के लिए टी वन दूसरे के लिए टी टू, सो ओ टू पी कितना है 360 मीटर प्लस ये कितना है पी टू क्यू, 360 माइनस 360 और यहाँ से ये यहाँ 420, अगर हम इसे माइनस करेंगे 360 माइनस 420 450, ओके मैं दोबारा लिख रहा हूँ इसमें 360 माइनस 240 0 2 और ये 120, तो ये है प्लस 120 मीटर,
और टाइम कितना लगा पहले के लिए 18 और दूसरे के लिए 6, दोनों को जोड़ लो, 6 पर ये 8 हो जाएगा और ये 4 डिवाइड बाय ये आएगा 24, 24 टू द 20 मीटर पर सेकंड, क्योंकि ये 24 टू जा कितना आएगा, ये 48, ये 2 8 और ये 4 मीटर पर सेकंड। देन सेकंड इज एवरेज वेलोसिटी इक्वल टू, यहाँ एवरेज वेलोसिटी मतलब दिस इनिशियल द स्टार्टिंग पॉइंट एंड दिस इज द एंड, कहाँ जर्नी एंड किया, क्यू मतलब दिस इज द डिस्प्लेसमेंट लेना है और डिस्प्लेसमेंट ये देते हो ध्यान रखना है कि स्टार्टिंग पॉइंट एंड एंड पॉइंट ये दोनों का डिस्टेंस कितना हो गया, दिस इज 240 और टोटल टाइम तो उतना ही लगा, यहाँ से यहाँ गया फिर वापस यहाँ आ गया तो ये टोटल टाइम कितना लगा, 80, 18 पहले के लिए 16 दूसरे के लिए 6 दोनों को, तो डिवाइड करो 3 6 3 जा 18 और 6 4 जा दिस इज 6 4 जा 24 और ये 40 डिवाइड बाय 3 डिवाइड करो तो ये कितना आएगा, 3 1 जा 3 और ये 13 और ये 3 पॉइंट ये 30 मीटर पर सेकंड इस तरीके। तो यहाँ डिफरेंस दोनों में ये डिफरेंस इसीलिए आया, क्यों डिफरेंस आया, क्योंकि द डिस्प्लेसमेंट इज अ स्मॉलर वैल्यू देन द पाथ लेंथ, ये छोटा सा वैल्यू था क्योंकि इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट यहाँ जाके फिर यहाँ आया तो ये डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया, 240 उतना ही लेना है और डिस्टेंस टाइम तो एक्चुअल टाइम लगा टोटल टाइम वो लेना है। तो इसी का फोटो कॉपी मैंने रखा है इसके ऊपर, तो ये 6 240, अच्छा इसमें 1 मिनट इसमें गलत किया था, 360 यहाँ और ये प्लस 120 360 प्लस 120 तो ये 20 मीटर बराबर। तो ये अगर आंसर कॉपी में लिखना है इसका तो ये यहाँ से लिख सकते हैं, उसी को पहले समझे। चलो उसके बाद इसका बात करते हैं, इसके जो ग्राफ्स हैं, जैसे कोई बॉडी अगर ये ग्राफ है, ये टाइम टी और इसका पोजीशन एक्स है और ये यहाँ ये इस तरीके से ग्राफ है, दिस इज द एक्स वन, पोजीशन चेंज, पोजिशन ऑफ बॉडी इज नॉट चेंजिंग विद टाइम, यहाँ पोजिशन चेंज हो रहा है क्या, नहीं, मतलब दिस इज द ग्राफ एक्स टी ग्राफ पोजिशन टाइम ग्राफ फॉर द रेस्ट, फॉर रेस्ट पोजिशन। और इस तरीके से अगर ग्राफ जाता है एक्स टी, हमने ये बताया यूनिफॉर्म मोशन के लिए, और यही ग्राफ अगर इस तरीके से कर्व इस तरीके से आएगा तो दिस इज द फॉर द नॉन यूनिफॉर्म मोशन, ये सब कैसे है एक्स टी ग्राफ से डिस्टेंस टाइम ग्राफ। अब वेलोसिटी का देखो, वेलोसिटी अगर पॉजिटिव है, जैसे पोजिशन ग्राफ मूविंग विद द नेगेटिव वेलोसिटी एंड पॉजिटिव वेलोसिटी, अगर कोई बॉडी अगर इट मूविंग विद द पॉजिटिव वेलोसिटी देन ग्राफ नेचर ऑफ द ग्राफ विल बी स्ट्रेट लाइन इन दिस वे एक्स टी ग्राफ, दिस इज द पॉजिटिव वेलोसिटी और दिस इज द एक्स और ये टाइम टी, अगर डिस्टेंस डिक्रीज होता है विद टाइम, क्योंकि हम वेलोसिटी लिखते हैं वेलोसिटी इक्वल टू डिस्प्लेसमेंट मतलब फाइनल पोजिशन एक्स माइनस इनिशियल पोजिशन, सपोज दिस इज एक्स टू एक्स वन टाइम टी टू टी वन लिखते हैं तो ये हो गया वेलोसिटी। सो फाइनल पोजिशन अगर यहाँ मान लो यहाँ अगर 20 है और यहाँ 10 है तो क्या आएगा, वेलोसिटी इक्वल टू दिस इज द फाइनल पोजिशन कितना हो गया एक्स टू कितना है, दिस इज द एक्स टू 10 माइनस 20 डिवाइड बाई टाइम जो भी आएगा तो ये माइनस टर्म आएगा, इसीलिए वेलोसिटी माइनस है तो डिक्रीज इन ए डिस्प्लेसमेंट या पोजिशन देन वेलोसिटी इज ए नेगेटिव।
और इसी में अगर बॉडी रेस्ट में है तो स्ट्रेट लाइन आएगा एक्स और टी का ग्राफ। इस तरीके से ये इसका वेलोसिटी का पॉजिटिव वेलोसिटी, नेगेटिव वेलोसिटी, एवरेज वेलोसिटी इस बारे में हमने अच्छी तरह से समझा है। अभी इसके बाद एक्सेलरेशन के बाद बात करते हैं। व्हाट इज एक्सेलरेशन? एक्सेलरेशन मीन्स व्हेन बॉडी चेंजेस इट्स पोजिशन विथ रेस्पेक्ट ऑफ द टाइम। बॉडी चेंजेस इट पोजिशन विथ रेस्पेक्ट ऑफ द टाइम। अगर कोई बॉडी उसका पोजिशन चेंज करता है तो उसको वो हम बोलते हैं वेलोसिटी। और एक्सेलरेशन का मतलब होता है द चेंज इन वेलोसिटी विथ टाइम। चेंज इन वेलोसिटी डिवाइड बाई दिस इज द टाइम, दिस नॉन एज एक्सेलरेशन। वेलोसिटी चेंजेस, कैसे वेलोसिटी चेंज हो गया? सपोज फाइनल वेलोसिटी वी टू, इनिशियल वेलोसिटी वी वन एंड टाइम इज ए टी टू माइनस टी वन, और दिस इज ए फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल वेलोसिटी डिवाइड ए टाइम टाइम और चेंज द टाइम बोलेंगे फाइनल माइनस इनिशियल। तो ये हो गया चेंज इन ए वेलोसिटी डिवाइड बाय टाइम टेकन, दिस नॉन एज एक्सेलरेशन। और एक्सेलरेशन भी क्या होता है? यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन व्हेन बॉडी चेंजेस वेलोसिटी इक्वल वेलोसिटी इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, देन इट इज ए यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। नॉन इक्वल दिस इज ए नॉट चेंजेस दिस इज ए नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन व्हेन बॉडी नॉट चेंजेस इक्वल वेलोसिटी इन इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम, देन इट इज ए नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। देन व्हाट इज द एवरेज एक्सेलरेशन? द एवरेज एक्सेलरेशन ये दिस इज द ए एवरेज, दिस इक्वल टू वी टू माइनस वी वन डिवाइड बाई टी टू माइनस टी वन, या डेल्टा वी डिवाइड बाई डेल्टा टी, मतलब चेंज इन वेलोसिटी डेल्टा। ये जो सिंबल इसको डेल्टा बोलते हैं, और ये क्या इंडिकेटर? वेरिएशन या चेंज, ये क्या दिखाता है? चेंज चेंज इन वेलोसिटी डिवाइड बाई चेंज इन टाइम। चेंज कैसे लिखते हैं? फाइनल माइनस इनिशियल, सो दिस नॉन एज ए चेंज, इट इज डिनोटेड बाई डी वी बाई डी टी, या डी वी बाई डी टी, या इसी को ऐसा लिखते हैं वी क्या लिखेंगे? डी एक्स बाई डी टी, हमने पहले बताया कि डी एक्स बाई, अगर ऐसा लिखेंगे तो ये डी बाई डी टी, और वी के लिए लिखेंगे डी एक्स बाई डी टी। तो ये एक्सेलरेशन इक्वल टू डी स्क्वेयर एक्स डिवाइड बाई डी टी स्क्वेयर, ऐसा भी लिख सकते हैं। सो ये टर्म कौन सा आ गया? ये डिफरेंशिएशन डिफरेंशिएशन टर्म आ गया। तो ये इस तरीके से एक्सेलरेशन और ये मेंशन करते हैं। अब यहाँ देखो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द एक्सेलरेशन भी टर्म है ये। तो अगर हम एक्स टी ग्राफ देखेंगे, ओके एक्स टी ग्राफ देखेंगे, एक्स और टाइम ये एक्स टी ग्राफ, और व्हेन एक्सेलरेशन इज अ पॉजिटिव पॉजिटिव एक्सेलरेशन, सो दिस विल बी दी, अगर इस तरीके से ग्राफ ये जो कटोरी उल्टा ऊपर की तरफ है तो दिस विल बी द पॉजिटिव एक्सेलरेशन। अगर इसी का ये नेगेटिव एक्सेलरेशन, यहाँ से एक्स और ये टी अगर ये इस तरीके से आता है तो एक्सेलरेशन क्या आता है? नेगेटिव। और व्हेन एक्स टी ग्राफ में देखेंगे एक्स और टी व्हेन इट इज ए स्ट्रेट लाइन, किसी स्ट्रेट लाइन है तो ए इक्वल टू क्या रहेगा यहाँ? जीरो। और व्हेन इट ट्रेवल दिस इज द वेलोसिटी टाइम ग्राफ देखेंगे, इन ए वेलोसिटी टाइम ग्राफ वीटी ग्राफ दिस इज द वी और ये टी, इनिशियल वेलोसिटी वी जीरो, दिस इज द फाइनल वेलोसिटी, देन एक्सेलरेशन एक्सेलरेशन इज ए पॉजिटिव, ए इज ए पॉजिटिव। अगर इस तरीके से है दिस इज द वेलोसिटी और ये टाइम ग्राफ, ये इनिशियल वेलोसिटी फाइनल वेलोसिटी इस तरीके से आएगा यू जी वी जीरो, देन एक्सेलरेशन इज ए नेगेटिव।
और ये देखो तीसरा, दिस इज द इनिशियल वेलोसिटी यहाँ वी जीरो और ये टाइम टी है, और दिस इज द फाइनल वेलोसिटी। अब यहाँ अगर हम देखेंगे तो ये दोनों दोनों वैल्यूज क्या है, नेगेटिव है, और यहाँ दिस इज द मोशन इज ए मोशन इज नेगेटिव डायरेक्शन विद नेगेटिव एक्सेलरेशन अगर ऐसा है तो, और ये जो है दिस इज द वेलोसिटी यहाँ इनिशियल वेलोसिटी और ये टाइम, ये मान लो यहाँ टी टू टाइम है। ऑल दिस आर दी फ्रॉम दी ग्राफ फ्रॉम द टेक्स्ट बुक। सो दिस इज द मोशन ऑफ ऑब्जेक्ट विद द नेगेटिव एक्सेलरेशन दैट चेंज दिस नेगेटिव एक्सेलरेशन इन दिस नॉन एज ए रिटार्डेशन, इस नॉन एज ए रिटार्डेशन और डिक्रीजिंग एक्सेलरेशन। सो दिस इज ऑल दिस अबाउट दिस एक्सेलरेशन वेलोसिटी एवरेज वेलोसिटी और इससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स हैं। तो न्यूमेरिकल के लिए कल का वीडियो में हम इसको एक न्यूमेरिकल के ऊपर एक स्पेशल वीडियो बनाएंगे और ये सभी न्यूमेरिकल उसके अंदर आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू, हैव ए गुड डे। ये न्यूमेरिकल सभी कल के वीडियो लेक्चर में इंक्लूड करेगा और सभी इसमें सभी जो स्पीड एवरेज स्पीड ये सब रिलेटेड जो न्यूमेरिकल्स हैं वेलोसिटी स्पीड एक्सेलरेशन से वो एक वीडियो लेक्चर में लेंगे। थैंक यू, हैव ए गुड डे।